आपके पास वन प्लस 10R है, 10T है, 10 प्रो है या फिर कोई और फ़ोन है, तो उसके अंदर कैमरा टाइमर हो या फिर कैमरा साउंड कैसे बंद कर सकते हैं। जैसे कि कैमरा पे जाते हो और कोई भी फ़ोटो क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपका बार बार टाइमर चलता रहता है, तो काफ़ी टाइम बाद जाके आपको फ़ोटो क्लिक करना होता है। तो इसका एक फ़ायदा भी होता है कि आप पोजीशन वोजीशन जैसे चाहे वैसे आप ले सकते हो, लास्ट टाइम पे ऐसे लेके आप फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बार बार आता है। अगर आप इसको बंद करना चाहते हो तो थ्री डॉट पे टैप करेंगे, यहाँ पे आपको दिख जाएगा टाइमर, इसको आपको जाके बंद कर देना है। अब बंद करने के बाद कोई भी फ़ोटो क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपका कोई भी टाइमर नहीं चलेगा। बाकी रही बात, अगर आप जब भी फ़ोटो क्लिक करें तो यहाँ पे साउंड आ रहा, इस साउंड को बंद करने के लिए थ्री लाइन पे टैप करेंगे, सेटिंग पे जाएंगे और यहाँ पे आपको देखिएगा शटर साउंड, इसको आपको जाके बंद कर देना है। बंद करने के बाद बैक करेंगे, आप कोई भी फ़ोटो क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपके फ़ोन में साउंड आना बंद हो जाएगा। बाकी अगर आप चाहते हो कि फुल स्क्रीन हो आपके फ़ोन में तो यहाँ पे आप जाके फुल स्क्रीन भी सेट कर सकते हो। इस तरह से जब भी आप कोई फ़ोटो क्लिक करोगे तब आपके फ़ोन में पूरा फुल स्क्रीन शो करेगा इस तरह से, ठीक है। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में कर लेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए नमस्कार।